नमस्कार मित्रों, मैं हूं मयंक रावल। मैं एक आर्किटेक्ट हूं और वास्तु साइंटिस्ट हूं। लाइफ को मैं अलग अंदाज से देखता हूं। मेरा काफ़ी अलग अलग सब्जेक्ट में रिसर्च भी है। तो आज हम एक ऐसी क्रिया की बात करेंगे जिससे अगर आपको कफ का प्रॉब्लम है तो उसमें सपोर्ट मिलेगा। तो वो क्रिया है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके चेस्ट के अंदर कफ ज़्यादा जमा हुआ है, वहाँ पे आपका कफ नहीं निकल रहा है, तो उसके लिए आपके जो दोनों हाथ है उसको ऊपर ले जाके कंधे के ऊपर आपका जो नेक है उसके पीछे मुट्ठी बंद करके रखिए। इस तरीके से उसको रखना है। फिर आप मुट्ठी को ठीक से आपके कंधे के सेंटर में रख दीजिए और ऐसे बेंड हो जाइए। बेंड होंगे और आपको खड़े रहना है। तो कफ जो है अंदर जो जमा हुआ है, जो नहीं निकल रहा है, वो निकालने में आसानी हो जाएगी। ये आपको दिन में 3 बार करना है। ज़्यादा टाइम मत कीजिएगा क्योंकि एक्स्ट्रा जो करते हैं उसमें नुकसान ही है। ये कीजिए, स्वस्थ रहिए। थैंक यू वेरी मच।